बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम भाई। ਤੁਹਾਡਾ भाई गुलाम मुस्तफा ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਅੱਜ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਤੁਹਾਡੇ ਆਪਣੇ YouTube ਚੈਨਲ CTN ट्रैक्टर ਤੇ Belarus MTZ50 ट्रैक्टर फॉर सेल। सजनों मॉडल हैगा जी 1995, पक्का 95 मॉडल हैगा ਤੇ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਕੰਡੀਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜ਼ਿਮੀਂਦਾਰ ਹੈ ਟਰੈਕਟਰ ਹੈ, ਜ਼ਿਮੀਂਦਾਰ ਦੇ ਘਰ ਖੜਾ ਹੈ। ਕੰਡੀਸ਼ਨ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਦੀ ਵੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਰੰਗ ਰੂਪ ਵੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹੈਗਾ। ਇਹਨੂੰ ਅੱਛੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵੇਖ ਲਓ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਫਰੰਟ ਤੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਸ ਦੀ ਲੁੱਕ ਚੈੱਕ ਕਰਾ ਦਿੰਨੇ ਆ। ਬੰਪਰ ਚੰਗਾ ਤੇ ਮਜ਼ਬੂਤ ਬੰਪਰ ਇਸ ਨੂੰ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ ਜੀ, ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਛੱਤ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਬਾਕੀ ਕੰਡੀਸ਼ਨ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬੈਕ ਸਾਈਡ ਤੋਂ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਸ ਦੀ ਲੁੱਕ ਚੈੱਕ ਕਰਾ ਦਿੰਨੇ ਆ। ਇਹ ਬੈਕ ਸਾਈਡ ਤੋਂ ਇਸ ਨੂੰ ਵੇਖ ਲਓ ਜੀ। ਗੁਜਰਾਂ ਵਾਲੇ ਦਾ ਸੱਜਣੋਂ ਨੰਬਰ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ, ਕਾਪੀ कागज़ हर चीज़ क्लीयर हैगी है। टायरों की कंडीशन तुहाडे सामने है, निगाह मार लो इसनूं, ठीक है। गुजरां वाले का नंबर लग्या होया। बाकी है पिछली साइड वाले टायरों की कंडीशन चेक कर लो। पॉइंट इस दे तुसीं आप ही बना लेने किन्ने पॉइंट ने। बाकी कंडीशन तुहाडे सामने हैगी है। ज़बरदस्त ट्रैक्टर है जी, माशाअल्लाह। चेसी पतरी इसकी चेक कर लो जी, तुहाडे सामने। पक्का 95 मॉडल हैगा जी। इंजन की सूरत हाल तुहानूं विखा दिन्ने। डीजल पंप चेक कर लो, सलफ वेख लो जी। सलफ स्टार ट्रैक्टर है। इंजन गेयर हिस्से का ज़बरदस्त ट्रैक्टर है, तगड़ा इंजन है जी, माशाअल्लाह। मालक कहते ने A1 ने फुल टाइट है जी इंजन इसका। बाकी कंडीशन तुहाडे सामने हैगी है। दूसरी साइड तो जनरेटर चेक कर लो, फिल्टर वगैरह वेख लो। बाकी रंग रूप तुहाडे सामने है। ज़बरदस्त कंडीशन दे विच ट्रैक्टर हैगा जी, माशाअल्लाह। गुजरां वाले दा सज्जनों इस नंबर लग्या होया जी। तो लोधरा बहावलपुर की लोकेशन के ट्रैक्टर खलोता। दूसरी साइड वाला टायर पिछला वेख लो, ये पॉइंट भी आप ही कढ़ लिया जी। टायर भी चंगे ने माशाअल्लाह। लोकेशन यदी हैगी है जी लोधरा बहावलपुर। इस लोकेशन के ट्रैक्टर खलोता है। यह पिछले रिम चेक कर लो, बिल्कुल बेदाग, वेट लगे हुए हैं, साफ सुथरे रिम ने जी। अगली साइड वाले टायरों की कंडीशन हैगी, रिम बिल्कुल बेदाग ने, कोई टुट भज नहीं हैगी, साफ सुथरे ने। उत्ते मरगाड़ जेडे ने वो भी वेख सकते हो, कोई विंगे चिब्बे नहीं, बिल्कुल सीधे साधे। इस तरह उत्तों बाडी का रंग वेख लो जी, ओरिजिनल कलर दे विच हैगी। ये नहीं कि रीपेंट हुई है, बिल्कुल ओरिजिनल कलर दे विच। ते मालक इसकी सजनों डिमांड करते हैं 10,50,000 रुपया। मौके पर कमी पेशी हो जाएगी। भाई उन्होंने नंबर जोड़ा है वो मैं डिस्क्रिप्शन च दे दिता, उतों रबता करके तो तुसीं ये ट्रैक्टर खरीद सकते हो। मैनूं दिओ इजाज़त, अगली वीडियो तक। अल्लाह हाफिज़।